हेलो दोस्तों, आप सभी को राम राम। मेरे दुकान खुलते ही एक भैया लेके आए वीवो का y20 हैंडसेट, जो कि चार्जिंग में लगा रहा हूँ तभी ये ऑन हो रहा है, नहीं तो बिना चार्ज लगाए ये ऑन नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम दो जगह से हो सकता है गाइस, जो कि मदरबोर्ड और बैटरी से। तो चलिए इसको बैटरी को निकाल लेता हूँ। बैटरी निकालने के बाद इसमें एक छोटा सा थर्मल रजिस्टर लगा होता है, इसको मैं निकाल देता हूँ। निकालने के बाद यहाँ पास इसको मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस टाइप से होता है। तो ये यहाँ पास मैं इसको जंपर कर देता हूँ। जंपर करने के बाद इसको मोबाइल में लगा के ऑन करके देखता हूँ। अगर ये ऑन हो जाए तो ठीक, नहीं तो बैटरी भी चेंज करना पड़ सकता है, चेंज करके देखना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पास इसको ऑन कर देता हूँ। तो ये देखिए गाइस ऑन हो गया। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।